अगर आप ट्रेन में सफर करते हो तो 3 नंबर आपके फोन में सेफ होना चाहिए, इससे आपकी जान बच सकती है, प्लस और भी बहुत चीज आप यहाँ से कर सकते हो। नंबर 1, आपको इस नंबर को सेव करना, आपको व्हाट्सएप पर हाई लिख के भेजना। अगर आपको सीट पे ही खाना मंगाना है तो आप इजी तरीके से मंगा सकते हो। नंबर 2, अगर आपको इस नंबर को सेव करना, आपको हाई लिख के भेजना, जैसे आपके टिकट के बारे में कोई जानकारी लेना है, IAN नंबर पूछना है, कुछ भी, आपको पूरी हेल्प यहाँ से मिल जाएगी। नंबर 3, आपको इस नंबर को सेव करना, जैसे आपको पर्सनल मेडिकल हेल्प चाहिए, आपकी तबीयत खराब है, तो अगले स्टेशन पे लोग आपके हेल्प करने के लिए वहां पे लोग खड़े रहेंगे। काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो को सेव कर लेना, ज्यादा से ज्यादा लोग के पास शेयर करना, सब्सक्राइब करके कमेंट करके जो बताना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद।